हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल ड्रमर कॉन। और आपको पता ही है मैंने अभी जावा 42 2.1 ली थी और कल ही इसकी फ़र्स्ट सर्विस कंप्लीट हुई है और आपसे कुछ एक्सपीरियंसेस शेयर करना चाहता था। काफ़ी सवाल जो आपके भी होंगे, मेरे भी थे, वो भी मैंने उनसे पूछे, वो भी मैं उनसे आपसे शेयर करना चाहूँगा। सो बेसिकली पहला सवाल ये है कि सर्विस का कॉस्ट क्या रहता है फ़र्स्ट सर्विस का। सो मेरे को फ़र्स्ट सर्विस कुछ 1300 के अराउंड की पड़ी है, जिसके अंदर उन्होंने इंजन ऑयल और ब्रेक ऑयल चेंज किया है। और मैं पूरा वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि मैं वर्कशॉप के अंदर नहीं जा पाया कोरोना की वजह से, क्योंकि उन्होंने एंट्री बंद की हुई थी। उन्होंने कहा था आउटसाइडर्स अलाउड नहीं है। उसकी वजह से मैं सिर्फ उनके इंजीनियर से बात कर पाया था। मैंने उनसे ही सारी अपनी क्वेरीज शेयर की थी। पहला यही था कि 1300 के अराउंड इसका कॉस्ट पड़ता है। मैं बिल की फ़ोटो अभी इस वीडियो में आपके साथ मैं शेयर करूंगा, आप डिटेल्स देख सकते हैं उसके अंदर। सेकंड सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो पूछा गया था और मेरा भी यही प्रॉब्लम था कि इसके रेयर डिस्क ब्रेक से आवाज़ आती है, इसके ABS से। सो मैंने इंजीनियर से ये शेयर किया, मैंने पूछा कि इसका क्या रीज़न है। तो उन्होंने यही बोला कि जब बाइक का RPM स्लो होता है या आपकी बाइक की स्पीड कम होती है, तब इसका ब्रेक है वो स्लिप करता है, इसलिए उसके घिसने का वो साउंड आता है। ये नहीं होना चाहिए। ये मेरे लिए भी काफ़ी सरप्राइजिंग था। मैंने उनसे पूछा कि ऐसा क्यों है, तो उन्होंने कहा कि ये मैन्युफैक्चरिंग का ही डिफेक्ट है। अब आई डोंट नो, इसका सॉल्यूशन उन्होंने कुछ दिया नहीं। उन्होंने मुझसे ये कहा ज़रूर कि आप जब शॉर्ट डिस्टेंस पे बाइक रोकना चाहते हैं तो रेयर डिस्क ब्रेक ना यूज़ करें, फ्रंट ब्रेक्स यूज़ करें। अब प्रॉब्लम ये है कि हम लोग सब हार्ड वायर्ड हैं, क्योंकि अभी तक हमारे सारे व्हीकल्स पहले जो हम अभी तक चलाते आए हैं उसमें फ्रंट ब्रेक्स हम बहुत कम यूज़ करते हैं, क्योंकि स्किड होने का डर रहता है। इसमें हालांकि ABS है तो स्किड नहीं होगा। तो इंजीनियर ने यही कहा कि आपको अपना राइडिंग स्टाइल थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। शॉर्ट डिस्टेंस के लिए आपको फ्रंट ब्रेक्स यूज़ कीजिए। अब हम लोग हार्ड वायर्ड हैं कि आगे का यूज़ ना करें हम। काफ़ी डिफ़िकल्ट था मेरे लिए ये चीज़ हैंडल करना, बट ठीक है, मैनेजेबल है, कर सकते हैं। पर मैंने यही पूछा कि इफ़ जावा नोज़ अबाउट दिस, तो ये लोग उस पर सॉल्व क्यों नहीं कर रहे उस चीज़ को। उनके पास पर्टिकुलरली कोई आंसर था नहीं, बट आई थिंक जावा शुड रियली कंसिडर दिस प्रॉब्लम, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा यूज़र्स में आ रही है। आई थिंक 90% ऑफ द यूज़र्स आर फेसिंग दिस प्रॉब्लम। तो आई गेस उनका R&D डिपार्टमेंट को थोड़ा फीडबैक लेकर इस पर काम करना चाहिए। थर्ड सबसे ज़्यादा पूछा गया सवाल ये था कि इसकी राइड हाइट क्या है, और नीचे से ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी कम है इसका, तो इसका क्या किया जा सकता है। गाइस, फ्रैंकली मैं कहूँ तो मैंने ये प्रॉब्लम खुद से फेस नहीं की है, क्योंकि अभी तक मेरा कहीं पे भी ग्राउंड टच नहीं हुआ है। मैंने काफ़ी जगह पे ऑफ रोड भी जा चुका हूँ। मेन रीज़न ये भी हो सकता है कि मैं काफ़ी लाइट वेटेड हूँ। हैवी वेटेड ड्राइवर्स के लिए ये एक प्रॉब्लम हो सकता है। इंजीनियर से मैंने ये क्वेश्चन किया था, तो उन्होंने कहा था कि ये प्रॉब्लम आप थोड़ा सा सस्पेंशन को ऊपर करके सॉल्व कर सकते हैं। इसमें आपकी राइड का जो फील है वो थोड़ा हार्ड हो जाएगा, आपको गड्ढे बम्प्स फील होंगे, बट नीचे कहीं बाइक टच नहीं होगी। दैट्स सम एक्सेप्टेबल सॉल्यूशन कि अगर आप ऑफ रोडिंग के लिए कहीं जा रहे हैं तो श्योरली आप अपना सस्पेंशन थोड़ा ऊपर करवा लीजिएगा। नेक्स्ट ये था कि हीटिंग का इश्यूज़ आ रहा है काफ़ी जावा 42 में। हाँ, जावा 42 में हीट होता है इंजन आप जब हाई स्पीड पे रहते हैं, बट आपको पता ही होगा कि इसमें रेडिएटर कूल्ड दिया हुआ है इन्होंने। आप उसके अंदर कूलेंट भरते हैं हम लोग, उससे आपका बाइक काफ़ी जल्दी, काफ़ी क्विकली हीट एब्जॉर्ब कर लेता है। और बेसिकली जो सबसे ज़्यादा हीट जहाँ फील होती है, इट्स जनरली अराउंड द फुट पेग्स, इस जगह पे। यहाँ से आपका अगर हीट रिलीज़ होता है, अगर आपने फुल एक्सेसरीज, जूते नहीं पहने हैं, शॉर्ट्स पहने हैं, तो आपको ज़रूर यहाँ पे हीट फील होगी। बट जैसे ही टेम्परेचर 95-98 के आसपास पहुँचता है, द रेडिएटर किक्स इन, और विद इन 20 सेकेंड्स या 10 सेकेंड्स आई वुड से एब्सोल्युटली नॉर्मल वापस से इंजन को ठंडा कर देता है। हाँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है हीटिंग के इश्यूज़ में पर्सनली, बट मैंने काफ़ी वीडियोस देखे हैं जिसमें लोगों ने कहा है कि उनको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी है। मैंने रेडिएटर के कूलेंट के लिए भी उनसे बात की थी कि कब चेंज करना पड़ता है, हमें कैसे पता चलेगा कि हमें चेंज करना है। बेसिकली उन्होंने काफ़ी क्लियरली कहा कि
24,000 से 36,000 तक कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है कूलेंट चेंज करने की। मैंने काफ़ी वीडियोस देखे हैं जिसमें लोगों ने क्लेम किया है कि उनका इंजन रेडिएटर काम नहीं कर रहा था, उन्होंने कूलेंट चेक किया तो वो ख़त्म हो गया था काफ़ी पहले किलोमीटर्स में। सो अभी मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस इसमें नहीं है, अभी के लिए ये परफेक्टली काम कर रही है। सो लेट्स होप कि इतने किलोमीटर्स जो वो क्लेम कर रहे हैं जावा वाले वो सच हो। सो गाइज़ अभी के लिए सबसे बड़ी जो क्वेरीज थी, सबसे ज़्यादा जो पूछी गई कमेंट्स में क्वेरीज थी, मैंने वो अभी आपको जवाब दे दिया गया है और मुझे भी जवाब मिल गया है। सो अभी के लिए इसको रैप अप करते हैं। अगर आपके पास और भी कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चंस है प्लीज़ कमेंट में ड्रॉप करिएगा ज़रूर, मैं बहुत हैप्पीली आपको आंसर करूँगा। अगर आपको कोई भी हेल्प चाहिए जावा रिलेटेड आप मुझसे पूछ सकते हैं। थैंक यू सो मच गाइज़, एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करिए।